First of all, I will thank Dr. Gaurav Singh, my colleague and coordinator, the BEd program, for organizing and arranging this interaction with you. And my sincerest thanks to all of you for joining in spite of adverse times. I wish to convey my good wishes, prayers to all of you. Hope you're all keeping good health, and I just hope there has been no tragedy in your family. But if there has been any tragedy, our prayers for them, and we pray they rest in peace and you get that energy, that power to bear the loss. We are passing through very adverse times, and in such a situation, to be in touch, interacting with you is a challenge. And Gaurav has done it. I must also congratulate Gaurav for this. And as Dr. Gaurav Singh decided, we'll talk about teacher education and the National Education Policy 2020. To give you some feedback or background to it, two chapters have been exclusively been devoted to teacher education. The chapter 5 or section 5 and section 15. But that's not very important. Teachers are the backbone of education system, and for any document on education must have teachers at center stage. What is important is that this policy, all through, if you read the policy, has given teachers the due. There have been many reports, commissions, committees, and good things have been said about teachers, but most of them have not been implemented. This time what we find is that perhaps we are going to have a complete revamp of teacher education right from the preschool stage to the PhD level. So we'll take, or we must have an eye on the overall teacher preparation, teacher education. Let us see, a very important change is going to happen, I must tell you. On the sidelines, there has been very little interaction between higher education and school education. The education departments of universities, higher education institutions, research institutions have very little interaction with schools. But what are higher education institutions about? If we do not have good schooling, if we do not have good children produced out of schools, how would higher education handle them? And this has been said by all commissions. The Radhakrishnan Commission, at the end of his report, he concluded that we cannot have any change in higher education unless and until we have a different school education. We must improve school education. And only on the recommendation of Radhakrishnan Commission, we had the Mudaliar, which also recommended the same. This policy says every PhD student, every PhD student of the university will have to work for some time in schools. What do we mean by some time in school? Perhaps they will all be interacting. They will all be interacting with the teachers, with the students, and try to feel, if I'm doing a PhD in physics, what would be the implication, impact on schooling on that? If somebody is working on environment, one would have to be to interact with the schools and children and teachers to understand, would my PhD, my research have any implication on the schooling? So that has been made compulsory in this policy, a very good change. I would be mentioning such things and expect those who are teacher educators and those who are undergoing teacher education to ponder over it, think over it. When that actually becomes a reality, how would you contribute to it? मैं जो बातें कह रहा हूं उसका केवल मतलब ये नहीं है कि आपसे मैं ये सारी बातें साझा कर रहा हूं. मेरा ध्येय ये है कि जो टीचर एजुकेटर्स हैं, जो कॉलेजेस में हैं, जो मेरे कॉलीग्स हैं, वो ये सोचें कि हम इस पर कोई एक्शन रिसर्च कर सकते हैं क्या. जो विद्यार्थी हैं, जो भी बीएड कर रहे हैं या टीचर एजुकेशन के प्रोग्राम कर रहे हैं, वो ये सोचें कि जब ये
रिसर्चर्स आएंगे तो उनके साथ हम कैसे इंटरेक्ट करेंगे, क्या बातें करेंगे, कैसे कंट्रीब्यूट करेंगे और कैसे उनको इन्फ्लुएंस करेंगे कि स्कूल एजुकेशन बदले। देखिए हम सब टीचर एजुकेटर्स हैं, एजुकेटर्स हैं, हमारा एक ही ऑब्जेक्टिव है कि हम स्कूल एजुकेशन को बढ़िया बना करके जो हमारे बच्चे निकलते हैं वो अच्छे निकले। तो सबसे बढ़िया जो हमको बात लगती है उच्च शिक्षा और विद्यालय शिक्षा को नजदीक लाने का, इनका एक सिनर्जी, एक समन्वय पैदा करने की बात कही गई है जो शायद पहले कभी नहीं कही गई थी। लेकिन जो मैं जल्दी में अपनी बात कहूंगा, आपके प्रश्न लेना चाहूंगा ज्यादा। देखिए आप शुरू से पढ़िए, मेरा बेड़ा आग्रह रहेगा आप सबों से कि हम लोग पॉलिसी बहुत कम पढ़ते हैं, इस पॉलिसी को जरूर पढ़िए। दिस इज वन ऑफ द शॉर्टेस्ट पॉलिसी दैट वी एवर हैड, दिस जस्ट अबाउट 62 पेजेस एंड इफ यू कट डाउन द कवर्स एंड ऑल इट विल बी रिड्यूस्ड टू अबाउट 60 पेजेस, 25 पेजेस ऑन हायर एजुकेशन, स्कूल एजुकेशन विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू। It will transform school education. I often say this is not really a policy. It is in the form of a formula. It's in the form of a government order. We have looked into the problems in school education as well as higher education. Tried to see how will it be eradicated. कैसे बदला जाएगा चीजों को, क्या परेशानियां हैं उनको, कैसे बदला जाएगा, क्या बदलना है, कौन बदलेंगे, कितना समय लगेगा और कितना धन लगेगा। So ये पांच चीजें बहुत important है जो आप हर एक सेक्शन में देख सकते हैं। पहली बात जो मैं कहूंगा कि देखिए जो लोग हम शिक्षा में हैं, हमारी एक बड़ी चिंता होती थी कि बहुत सारे बच्चे विद्यालय छोड़ जाते हैं। हम सब कहीं ना कहीं ऐसे परिवारों से आते हैं जहां धन की संपत्ति की कमी होती है और हम बड़े कठिनाई से देखे हैं हमारे माता पिता कैसे हम लोगों को पढ़ाए हैं। तो ऐसे करोड़ों बच्चे देश में हैं जो पढ़ाई छोड़ गए, जिनको हम आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन करते हैं। देयर वेयर इन 2015 देयर वाज अ सब कमिटी ऑफ द सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड ऑफ एजुकेशन। आई वुड रिक्वेस्ट माय स्टूडेंट्स ऑफ बीएड एंड एमएड और हूएवर आर हैव जॉइंड, आई एम रेफरिंग टू दीज बॉडीज, प्लीज गो एंड स्टडी अबाउट देम। व्हाट इज केब, द सेंट्रल एडवाइजरी बोर्ड ऑन एजुकेशन। दिस इज द एपेक्स बॉडी विच डिसाइड्स ऑन पॉलिसीज ऑफ एजुकेशन। दिस इज द ओल्डेस्ट बॉडी ऑफ एजुकेशन इन इंडिया। I think it has been in existence since 1931 or something like that. So it's more than 100 years, I mean nearly 100 years. And every year this has to meet once, Central Advisory Board on Education. Go find out, research about it and see why it was established. What are the objectives? What is the structure? How it functions? You must study. In 2015, the Central Advisory Board on Education, which is chaired by the Minister for Education now, or Minister for Human Resource Development previously, and all the ministers of all the states are members, decided to have a study on out-of-school children. We found there was 2 crore 20 million children out of school. Ye 2 crore bachche kaise vidyalay se bahar chale gaye? Hum 1990 में जॉन्टियन साइन किए थे, यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन किए थे, और 2015 में जब हम ये बात करते हैं तब 2 करोड़ बच्चे बाहर हैं। ये कौन बच्चे बाहर थे, अध्ययन से ये पता चला। आप उस रिपोर्ट को जरूर पढ़िए, आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन रिपोर्ट ऑन ऑफ द केब। ये सारे वैसे बच्चे थे जो बड़े बहुत गरीब परिवारों से आते थे, जिनकी मातृभाषा हमारे 8th शेड्यूल के 22 भाषाओं में नहीं थी। पहली चीज जो दिखी वो ये कि जिनकी मातृभाषा इन 22 भाषाओं में नहीं है वो पिछड़ जाते हैं। ये पॉलिसी इसको बदलती है। आज तक हम शिक्षा केवल 22 भाषाएं जो 8th शेड्यूल की हैं उसमें देते थे, अब हम उन सारी भाषाओं में देंगे जिसके की बोलने वाले 10,000 से ज्यादा। बाकी भाषाओं को हम थ्रेटन लैंग्वेज कहते हैं, लेकिन इन पर काम शुरू हो गया है और इन भाषाओं में प्राइमर्स बन रहे हैं। तो देखिए एक बड़ा बदलाव टीचर एजुकेशन में आएगा। क्या आने वाला है, आप बड़ी संख्या में ऐसे शिक्षकों को आप इंतजार कर सकते हैं जो इन 22 भाषाओं के नहीं होंगे, मुंडारी के होंगे, खड़िया के होंगे, संथाली के होंगे, खो के होंगे, अपतनी के होंगे। इन भाषाओं के बोलने वाले शिक्षक आएंगे जो ये पॉलिसी कहती है। पुनः मैं रिफर करूंगा कि ये बात गांधी जी ने 1931 में कहा था और 1937 में जब वो वर्धा
प्लान लेके आए थे तो उन्होंने पुनः ये बात कही थी कि जो मातृभाषा है सब छोटी बड़ी उनमें शिक्षा होनी चाहिए। तो ये पॉलिसी कहती है कि मातृभाषा में शिक्षा होगी। कौन कराएगा ये शिक्षा? मैं दूसरी बात पर जा रहा हूं, मेरा समय निकल रहा है, गौरव जी कभी भी मेरा मुंह बंद कर सकते हैं, तो मैं जल्दी जल्दी अपनी बात रख रहा हूं। दूसरा जो बड़ा बदलाव आने वाला है, देखिए कि हम हमेशा ये कहते हैं कि साहब जिसके भी नियुक्ति होती है वो सरकार कहीं भी उसको पोस्ट कर सकती है। दो चीजें इसमें कही गई है पॉलिसी में टीचर्स के बारे में। एक तो कि ऑल इंडिया टेस्ट होगा टीचर सिलेक्शन का, टीचर एप्टीट्यूड का। बड़ी संख्या में टीचर एजुकेशन के कॉलेजेस खोल दिए गए, जिसका कि हम सब शिकायत करते हैं, पूरे समाज में ये बात कॉमन है कि यहां पर फुल ऑफ करप्शन था ये टीचर एजुकेशन। मैं ये कह रहा हूं, आप 15.2 पढ़िए पॉलिसी का, देखिए पॉलिसी भी ये बात कहती है कि देयर इज रैम्पेंट करप्शन इन टीचर एजुकेशन, सर्टिफिकेट्स आर हैंडेड ओवर फॉर मनी, देयर कैन बी नथिंग वर्स देन दिस फॉर अ कंट्री, दैट टीचर्स कैन बी और दोज हु कैन बाय अ सर्टिफिकेट कैन बिकम टीचर्स। सो दिस पॉलिसी सेज एंड इट वर्क इट हैज फुल डिटरमिनेशन to reverse this. What does it say? It says the teacher education will be 4 years. Obviously, the question would be that those who cannot afford 4 years program, it's a long program and the fees would be high. The most affected would be girls. Parents do not like to pay the fees of girls because they think they will get married and go away. So if the B.Ed. program is of 1 year, 2 years, perhaps they can afford. But if it is 4 years and it costs them lakhs, they would not. So a couple of things have been recommended in the policy. There would be a national aptitude test, not eligibility test, aptitude test for becoming teachers. There is a criticism of teacher education that teacher education or becoming a teacher becomes the fourth choice. This will not happen anymore. Those who want to become teachers will have to write a national aptitude test after class 12. And those who are selected will be paid a scholarship for 4 years. What is recommended is that do a need survey for requirement of teachers 4 years down the line. हमको 2000 में अगर हम सर्वे कर रहे हैं तो 2004 में या 2021 में कर रहे हैं तो 2015 में कितने शिक्षकों की आवश्यकता पड़ेगी, ये सर्वे करके हम निकालें और जितने टीचर्स की आवश्यकता पड़ेगी उतने टीचर्स को सेलेक्ट करके उतने सभी को हम स्कॉलरशिप दें 4 साल का बीएड करने के लिए। आप जो सुन रहे हैं आपकी भी शिकायत रहेगी कि सर अगर 4 साल हो जाएगा इतना फीस लगेगा तो हम कहां से देंगे। इस पॉलिसी ने कहा है कि हमको जितने की आवश्यकता होगी उतनों को हम एडमिशन करेंगे 4 साल पहले, उन सबों को स्कॉलरशिप देंगे और हम उनको सरकारी खर्च पर तैयार करेंगे। पहली बात, ये बहुत बड़ा बदलाव आ रहा है। दूसरी बात जो मैंने कहा कि हम लोग ये करते हैं कि सरकारी नौकरी जब देते हैं तो सरकार तय करती है हम कहां ट्रांसफर करेंगे, कहां पोस्टिंग करेंगे। हम लोग ऐसा माने हैं, जैसा हम आईएएस सर्विसेज में या ऑल इंडिया सर्विसेज में कहते हैं कि तमिलनाडु के आदमी को जाके जम्मू कश्मीर में या जम्मू कश्मीर के किसी व्यक्ति को जो सेलेक्ट हुआ है उसको जाके मणिपुर में काम करना चाहिए, इससे नेशनल इंटीग्रेशन बढ़ेगा। नहीं, गांधी जी ने इसके उलट कहा था और शिक्षा में ये बात उलट है भी। व्यक्ति को, शिक्षक को लोकल होना चाहिए, वो समझता है वहां के कल्चर को, वहां समझता है अपने बच्चों को, वो समाज से जुड़ा होता है। मैं जानबूझ के ये बात डिटेल में बता रहा हूं क्योंकि यही समझ इस पॉलिसी की है कि वी विल सेलेक्ट लोकल टीचर्स एंड ट्रेन देम एंड पोस्ट देम लोकली। सेकेंड वेरी इंपॉर्टेंट चेंज एंड डिफरेंस दैट दिस पॉलिसी विल ब्रिंग अबाउट इज दैट द सिलेक्शन फॉर टीचर्स or teaching profession would be on an all India basis and all those who are selected would be given a scholarship to pursue education. The third most important thing is that 80% of the teachers are women. 80% globally, not only India, globally 80% of the teachers are women. The policy must be women friendly. If you transfer these teachers out of their place, I have seen many examples. If you transfer a women teacher 100 kilometers away, she will give up the job because her first consideration or first priority is her family. Why lose on that? We have never cared. This policy says this. Gandhiji said in 1937 in the Wardha policy that the teachers must be local,
टीचर्स मस्ट बी वुमेन एंड दे मस्ट बी सपोर्टेड. टीचर्स का जॉब ऐसा नहीं है कि वो क्या करप्शन कर लेगा अगर लोकल है तो. वो तो उलट ये होगा कि जब वो अपने ही समाज के बच्चों को पढ़ाएगा तो कोई भी आके उसके घर में कह सकता है कि मैडम, दीदी, चाची, आंटी, आप ऐसा नहीं पढ़ा रही हैं, वैसा कर रही हैं, या समाज के लिए अच्छा नहीं है. तो टीचर लोकल ही होना चाहिए. तो तीसरी चीज जो बड़ी चीज ये पॉलिसी कहती है वो ये कि हम लोकल टीचर अपॉइंट करेंगे, विमेन को प्रेफरेंस मिलेगा और वो अपने घर पे ही रह के पढ़ा सकेंगी. पॉलिसी में यह भी कहा गया है, अगर आप इतिहास देखिए सरकारी विद्यालयों का, तो जब हम परेशान करना चाहते हैं ना कोई सरकार टीचर्स की, तो उनका ट्रांसफर करती है. ये पॉलिसी कह रही है कि टीचर्स का फ्रीक्वेंट ट्रांसफर नहीं होगा. ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है. जब एक पॉलिसी, गवर्नमेंट पॉलिसी कहती है तो आगे सरकारें भी ऐसा नहीं कर पाएंगी. सरकारें तो बहुत चीजें कहती हैं अपने गवर्नमेंट ऑर्डर में लेकिन उसके उलट काम करती है. लेकिन ये आपकी पॉलिसी कह रही है कि हम ट्रांसफर फ्रीक्वेंटली नहीं करेंगे. इसका क्या फायदा होगा? आपने देखा होगा पिछले कई वर्षों में प्रधानमंत्री भी अपनी मन की बात में कई ऐसे शिक्षकों को बुलाए हैं कि जब शिक्षक का ट्रांसफर होता है तो सारे बच्चे रोते हैं, बिलखते हैं, कहते हैं कि ये तो बहुत अच्छे टीचर थे. अगर वो इतना पॉपुलर टीचर है तो ट्रांसफर क्यों करो? केवल ट्रांसफर होना है इसलिए करना है, ये ठीक बात नहीं है. तो ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी इसको उलटती है. इट क्लियरली सेज दैट फ्रीक्वेंट ट्रांसफर्स विल नॉट बी मेड. एंड अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, I'm speaking from my mind and my memory. I made some points, but then there's a very important recommendation made in this policy. See, there is a provision for house rent allowance. This policy has made a great departure by saying that we will construct accommodation for teachers in the vicinity. Unke school ke paas unke liye accommodation banayenge. Aur अगर ये नहीं उपलब्ध हुआ तो एनहांस्ड एचआरए दिया जाएगा. ये अकेला प्रोफेशन है जिसके लिए कह रही है. आई वॉन्ट टू कन्विंस यू, आई वॉन्ट टू अश्योर यू दैट दिस पॉलिसी एंड दिस गवर्नमेंट हैज वेरी एम्फेटिकली प्लेस्ड टीचर सेंटर स्टेज. टीचर ही सेंटर स्टेज होगा. देखिए, दिस पॉलिसी वॉज अप्रूव्ड बाय द कैबिनेट ऑन 29th ऑफ जुलाई एंड 6th of August, if I'm not wrong, 6th or 7th of August, the Prime Minister addressed the teachers. And he very, very clearly said that, look, the government has brought the policy. The political will is with you. The government support is with you. But you have to implement the teachers. Aap utha ke dekhen all the speeches of Prime Ministers of this country. First time the Prime Minister had addressed the school principals. If you want to change the country, you will have to change the schools. And if you want to change the schools, you will have to change the principals. You will have to rely on them. There's so little reliance. I would only assure through the policy that the onus now, the expectation now is from the teachers. And this policy all across, I have said, read section 15, read section 5. They are on teachers, but read across the policy and you will find teacher center stage. क्या होगा? कुछ चीजें जो बदल रही हैं. देखिए, टीचर्स ने ये डिमांड किया था कि दिस वॉटरटाइट कंपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और बायोलॉजी और सोशल साइंस और कॉमर्स वॉज नॉट वर्किंग. स्टूडेंट्स वॉन्टेड टू स्टडी मैथमेटिक्स विथ इकोनॉमिक्स एंड इकोनॉमिक्स विथ डांस. दैट हैज कम इन. इट हैज बीन मेड फ्लेक्सिबल. व्हाई हैव ओनली वन एनुअल एग्जाम एवरी ईयर? There are so many comments coming. I will rely on Gaurav because he must be reading and he will read these questions to me. So I will first speak extempore. So this watertight compartment of subject selection and examination has been made flexible. Students can take any combination and also write your exam many times. What will be the pressure on his teachers? Humko continuous evaluation करना होगा. The reliance, the trust on teachers has been dwindling. यह भारतीय समाज था, भारत एक देश था जिसमें कि केंद्र में शिक्षक था. हम उसी को विश्वास करते थे, राजा भी उसी की बात सुनता था. लेकिन धीरे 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 हम शिक्षक को हाशिए पर ले आए. The teacher has been pushed to the margin.
And that has been realized the main reason for India becoming the leading nation of the world to a developing nation. जो follower बन गया, हम दुनिया की बात सुनते हैं, हम समझ रहे हैं, ये पॉलिसी आपको बता रही है कि टीचर को सेंटर स्टेज लाएंगे तभी हम पुनः एक बार डेवलप्ड नेशन बनेंगे और दुनिया हमारी तरफ देखेगी। हम क्या क्या करने जा रहे हैं, और देखिए केवल टीचर होना जरूरी नहीं है। हमने पहली बात कही कि 4 साल का बीएड प्रोग्राम होगा एंड हाफ द टाइम द टीचर्स वुड बी स्पेंडिंग इन स्कूल्स, द टीचर एजुकेटर्स, द टीचर्स दे वुड बी जॉइंटली ट्रेनिंग द टीचर्स। What was happening? We have talked to many principals, many teachers, and they have all said that, sir, the teachers who are trained, who come with a BEd certificate or a degree, are not good for us. They don't know. They don't know what we want. And then we have to retrain practically. This certificate, this degree is of no use. So what we have done is that the training would be a joint effort of the training colleges and the schools. And we also made a mistake, perhaps, which has been realized, that our teacher education colleges have become unitary college. We cannot see education as a discipline outside the whole gamut of knowledge. कोई भी teacher को English नहीं आवे लेकिन English teaching का वो teacher है, उसको फिजिक्स नहीं आती है अच्छे से, वो फिजिक्स अच्छा नहीं जानता है लेकिन टीचिंग ऑफ फिजिक्स का टीचर है। ये कहीं गलती हम लोगों से हो गई। तो हम बीएड कॉलेजेस बनाए जहां की साइंस, अगर वो टीचिंग ऑफ इंग्लिश है तो वहां इंग्लिश का स्कॉलर नहीं है, अगर वहां टीचिंग ऑफ फिजिक्स है या साइंस है तो फिजिक्स का टीचर नहीं है। तो पुनः एक बार हम ये करने जा रहे हैं कि सिंगल मोड, सिंगल डिसिप्लिन कॉलेजेस नहीं होंगे, इन सबको मर्ज करना पड़ेगा विथ मल्टी डिसिप्लिनरी कॉलेज। क्या मतलब है इसका? I think the teachers of or the trainees of education must understand this. There has to be an interaction between a person who is a pure physicist and a person who knows how to teach physics. So these two must interact. What is the latest in physics will be done by the teacher of physics, and how to transact this in a school, in a classroom, to a 14-year-old, to a 16-year-old, to an 18-year-old, will be known or understood by the pedagogue. So the expert of the subject and the expert of pedagogy will jointly understand and work with the student. Only then we'll have a teacher who will come out and know what are the developments in that discipline and how to transact them in a classroom. They will also know how to do research, because these are multidisciplinary colleges now, or they are expected to become multidisciplinary. You must be expecting, why has this change not taken? It won't be very easy. All BEd colleges have to become multidisciplinary and they must be working on it. That is going to be a great departure. And another important change that is going to take place, I don't know how you would take it, every teacher will have to do 50 hours of self-development. ये बहुत ही बढ़िया development है। देखिए, हम teachers हैं, हम policeman नहीं हैं। हमको एक बार training कर दी गई कि आप जाइए और ट्रैफिक मैनेज करिए, और हमको पता है ट्रैफिक कैसे मैनेज होता है। हम टीचर्स हैं तो हमको हर साल हमारे डिसिप्लिन में क्या डेवलपमेंट हुआ, कौन सी नई बातें आई, पेडागोजी में कौन सी नई बातें आई, ये हमको जानने की जरूरत है। कुछ वर्ष पहले एक नया कॉन्सेप्ट आया इंक्लूसिव एजुकेशन का। हम पहले सेग्रीगेटेड स्कूल्स बनाते थे, स्कूल फॉर द डेफ, स्कूल फॉर द ब्लाइंड, गर्ल्स स्कूल, बॉयज स्कूल, ये सब होता था। आप देखेंगे कि ये सब मर्ज हो रहे हैं, इंक्लूसिव एजुकेशन की बात आ गई। पहले ये समझ थी कि 14 साल टीनेजर्स को साथ रखना मुश्किल है, वो गड़बड़ियां करते हैं, वो बहक जाते हैं, लेकिन दुनिया के रिसर्च से ये पता चला कि नहीं, अगर हम समाज में हम लड़के लड़की साथ रख सकते हैं, रहते हैं, या हमारे समाज में, हमारे परिवार में कोई अगर मूक बधिर आ जाता है या कोई मेरा बच्चा दृष्टिबाधित पैदा हो जाता है तो हम कैसे रहते हैं, तो हमको विद्यालय में भी वो सीखना चाहिए। तो हमने इंक्लूसिव एजुकेशन का कॉन्सेप्ट लाया। लेकिन अगर ट्रेनिंग में ये नहीं होगा तो क्या होगा? और जो टीचर बन गए और कोई नया कॉन्सेप्ट आ रहा है तो वो कैसे जानेंगे? तो इन सब के लिए एक बात कही गई है, कंटिन्यूअस प्रोफेशनल डेवलपमेंट। हर एक टीचर को 50 घंटे का सेल्फ डेवलपमेंट प्रोग्राम हर साल करना होगा।
गौरव जी टेक्नोलॉजी के एक्सपर्ट हैं, ये बताएंगे कि टेक्नोलॉजी हर 3 महीने पर बदल रही है, एक नया प्रोग्राम, एक नया कोई सॉफ्टवेयर आ जाता है, एक नया प्लेटफॉर्म आ जाता है और हम पिछड़ने लगते हैं। अगर हमने 1 साल पहले भी ट्रेनिंग किया है तो हमको हर 3 महीने पर वो ट्रेनिंग लेना पड़ेगा। तो इस पॉलिसी में ये प्रोविजन किया गया है कि हर टीचर हर साल 50 घंटे का सेल्फ डेवलपमेंट प्रोग्राम करेगा और ये प्रोग्राम्स MOOCs पर हो सकते हैं, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज का जो प्लेटफॉर्म है भारत सरकार का स्वयं, या और ऐसे बहुत सारे दीक्षा पोर्टल, बहुत बढ़िया पोर्टल CBSE ने बनाया है उस पर, या ऐसे दूसरे प्लेटफॉर्म्स हैं, आपके NCERT ने बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म्स डेवलप किए हैं, तो ई विद्या, PM ई विद्या प्लेटफॉर्म, तो इनमें से किसी पर वो कर सकता है, लेकिन हर एक टीचर को 50 घंटे का सेल्फ डेवलपमेंट प्रोग्राम करना पड़ेगा। कुछ चीजें जो हमको लगता है कि बिटवीन द लाइंस लिखी गई हैं वो है, एक तो कि द पावर मस्ट शिफ्ट फ्रॉम बॉडीज टू स्कूल्स, स्कूल को डिसाइड करना चाहिए, क्योंकि सारे स्कूल भारत के एक जैसे नहीं है। जो दिल्ली का स्कूल है और जो मणिपुर का स्कूल है या अरुणाचल का स्कूल है या झारखंड के रिमोट एरियाज का स्कूल है, वो सब एक जैसे नहीं है। तो वहां हम अधिकार प्रिंसिपल को दें कि वो चलाए। तो इसके लिए 2 चीजें हैं। देखिए, एक तो चर्चा ये थी कि हमारा सारा तंत्र जो है स्कूली एजुकेशन का, विद्यालय शिक्षा का, वो सेंट्रलाइज ब्यूरोक्रेटिक है, ब्यूरोक्रेसी लेती है डिसीजन, इसके लिए कोई प्रोफेशनल बॉडी नहीं है। तो हमारे जैसे कुछ लोगों ने यह डिमांड किया था कि स्कूल एजुकेशन कमीशन बनना चाहिए, लेकिन पॉलिसी में जो बात आ पाई है वो ये है कि स्टेट स्कूल रेगुलेटरी अथॉरिटी, स्टेट की एक रेगुलेटरी अथॉरिटी होगी। इसकी बात कहां से आती है, आप सब मानेंगे कि देखिए CBSE का स्टैंडर्ड या स्टेट बोर्ड का स्टैंडर्ड अलग अलग होता है। So there has always been a tussle that the CBSE grants too much marks and the average marks becomes 95%, 96%. In certain discipline in Delhi University, nobody got admission with less than 100% marks and they were all from CBSE. This was a major concern. So there was demand that a body with professionals be created which should look into it. However, the policy says that a school state regulatory authority will be created and there would be an overarching body of the central government by the name PARAK, which will coordinate amongst these bodies. I think teachers and teacher educators, you must understand this, try to understand this and appreciate that. This body will coordinate between boards and a standardized result. कि CBSE का रिजल्ट अगर 90% टॉपर को आ रहा है तो तमिलनाडु बोर्ड का और आंध्र प्रदेश बोर्ड का भी स्टूडेंट को ऐसा ही आना चाहिए, और नहीं तो आंध्र प्रदेश बोर्ड के किसी भी बच्चे का एडमिशन तो अच्छे यूनिवर्सिटी अच्छे कॉलेज में होगा ही नहीं। तो एक ऐसा बॉडी होना चाहिए जो सबको कोऑर्डिनेट करे और उनको वो देखे। तो सेंटर के लेवल पर परख जैसी बॉडी का की कल्पना की गई है, जो सारे स्टूडेंट बोर्ड, there are about 62 state boards across the country, so this body will be coordinating all the school boards of India, and there would be a state body, state school regulatory authority, which will look into the matters of the schooling in that particular state. The effort is to bring quality in education gradually but very sustainably. The other development that we expect is that we have got the policy now, so we will soon have a national curriculum framework. On the 6th of August, when the Prime Minister addressed the teachers, he has already promised that in 2021 we will have the national curriculum framework and 2022 we will have the new textbooks. Why do we need to have new textbooks? I will take up this point and perhaps I will stop. I will like to answer your questions. Why do we require to have new textbooks? हमारी जो किताबें हैं वो सब इंडिया केंद्रित हैं। हमने कभी अपने बच्चों को भारत पर गर्व करना सिखाया ही नहीं है। आपके लिए ये बहुत जरूरी है ये समझना, फेलो टीचर्स, मेरे सहयोगी शिक्षक जितने भी आज यहां जुड़े हैं, कि हम
कैसे बच्चे तैयार कर रहे हैं कि जो देश का सबसे अच्छा बच्चा होता है वो आईआईटी जाता है और उसका एक ही सपना होता है कि हम किसी तरह यहां से अमेरिका निकल जाएं। हमने क्या करिकुलम बनाया, हमने क्या पढ़ाया बच्चों को? हमारे देश की परंपरा थी कि हम माँ बाप के, माता पिता के, बूढ़े की देखरेख करते थे, उनकी सेवा करते थे। हमको कानून इस देश में पास करना पड़ा कि जो बच्चे सरकारी नौकरी में होंगे और मां बाप का देख रेख नहीं करेंगे उनके सैलरी का 10% काट के उनके माता पिता को दिया जाएगा। हमें क्यों जरूरत पड़ी ऐसे कानून बनाने की? ये रिवर्स करने की बात ये पॉलिसी करती है। मैं एक एक आपको पॉइंट नहीं दे सकता हूं, आप अगर पूरे पॉलिसी को पढ़े, पहले का 33 पेज पढ़ जाइए और देखिए एकदम आपको यही चीज उभर के निकलेगा कि हम भारत केंद्रित बच्चा बनाएंगे, हम ऐसी चीजें पढ़ाएंगे कि वो बच्चा भारत से प्रेम करे, इस देश के लिए काम करने को तैयार हो, थोड़ा सेक्रीफाइस भी करना पड़े, रुपए में सैलरी लेने को तैयार हो डॉलर छोड़ करके, ऐसा बच्चा तैयार करेंगे। ये जिम्मेवारी आपकी है। कहां बदलाव की जरूरत है, क्या चैप्टर्स बदलने चाहिए, क्या उदाहरण देने चाहिए? देखिए मैं बराबर एक बात कहता हूं, श्रवण कुमार की कहानी हम बचपन में पढ़े थे, आज कहीं है क्या वो? कहां गई वो कहानियां? हम ऐसी कहानियां पढ़े थे कि बच्चा अपने गांव के लिए, अपने शहर के लिए, अपने देश के लिए जान दे देता है। कहां गई वो कहानियां? हमको सोच के समझ के ऐसे नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क बनाना होगा, ऐसी किताबें लिखनी होंगी। तो आप सबका सहयोग उसमें जरूरत होगा, आप सब निश्चित तौर मांगे या ना मांगे। देखिए 20 फरवरी को प्रधानमंत्री जी संसद में राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद ज्ञापन करते हुए बोले थे कि साहब लोग हमसे कहते हैं कि भाई आपसे किसी ने मांगा था क्या ये कृषि कानून, आप क्यों ले आए? लोग हमसे मांगेंगे क्या? उन्होंने यही जवाब दिया। ये हमको सोच के करने की जरूरत है क्योंकि दायित्व तो हमको दिया गया है, हम सब शिक्षक हैं। हमसे विद्यार्थी मांगने नहीं आएगा कि सर मुझे ये करिए। हम आप क्या समझते हैं, इस पॉलिसी को ध्यान से पढ़िए। पॉलिसी ये कहती है कि शिक्षक दायित्व संभालो, ये देश तुम्हारा है, ये बच्चे तुम्हारे हैं, तुम बताओ क्या होना है। तो मेरा जो पूरा मैसेज, ओवरऑल मैसेज इस पॉलिसी का है वो ये कि देश हमको ये कह रहा है कि ये देश आपका है, विद्यार्थियों का भविष्य आपके हाथ में है, आप सोच के बताइए क्या होना है। ये कुछ चीजें हैं, दीज आर सम ऑफ द थिंग्स दैट आई फील आई कुड हैव शेयर्ड एज टैंजिबल एज कॉन्क्रीट सजेशंस ऑफ द पॉलिसी, बट देर आर मेनी मेनी सजेशंस इन द पॉलिसी विच आई बिलीव यू शुड गो थ्रू द पॉलिसी, रीड बिटवीन द लाइंस एंड टेक इनिशिएटिव, बिकॉज आवर प्राइम मिनिस्टर सेज नोबडी विल कम एंड डिमांड समथिंग, नोबडी विल कम एंड डिमांड समथिंग बिकॉज वी आर द टीचर्स। नोबडी आस्क्ड चाणक्य कि क्या बदलना है, चाणक्य अपने से सोचे और देश को बदल दिए। आप और हमको वही काम दिया गया है और चलिए हम सब मिलकर के सोचेंगे इस पॉलिसी को पढ़ करके कि देश को क्या करना है, क्या बदलना है, खास करके टीचर और टीचर एजुकेशन में क्या बदलना है। तो आई थिंक दिस अ वेरी गुड पॉलिसी एंड इट इज रिटन इन फॉर्मूलाज, यू कैनॉट रियली मेक वन इंटरप्रिटेशन ऑफ इट ओनली, देर आर मेनी, देर कैन बी मेनी इंटरप्रिटेशन। आई वुड लीव इट टू यू टू इंटरप्रेट एंड परहैप्स वी कैन हैव फर्दर डिस्कशन ऑन दिस। Thank you very much, Gaurav. And if there are questions, perhaps then we can go in a dialogue mode. Gaurav, you are not audible. You are mute. Gaurav, you are mute. So thank you very much, sir, for enlighten our learners, our BEd learners. And in this live, not only the BEd learners, many school teachers are also connected. So they all are getting benefited with your ideas and your interpretations and explanations. I have received a lot of questions, so I will try to take up few questions which I feel we need to answer. The one question is given by Anurag, and the question is that how pre-primary education, how pre-primary education will be integrated, and kindly brief about the infrastructure and administration of 5+3+3+4 structure, which is a very important change in school education. Thank you very much. I think I missed on that. I only touched upon the language issue of it. See, the government had two types of structure. One is the structure of preschool, which is in towns and cities and where teachers are trained through the ECCE, Early Childhood Care and Education programs, and they take care of children
in the play schools. When children go to play school, they learn something. They are taught ABCD. They are also given very good toys through which they learn. Their cognitive development takes place. But what happened to the Anganwadis? There are about 13 lakh Anganwadis in the country. What was the purpose of Anganwadi? Anganwadi only meant they will take care of the child till the mother works. So these were not thought of as learning centers. Inko child care center bana diya gaya, inko childhood and education nahi banaya gaya. To jo policy keh rahi hai, Gaurav, ki ye hum centers ko jo Anganwadi centers hain, inke jo workers the, dekhiye ki kya nomenclature mein kitna problem tha. आंगनवाड़ी वर्कर्स थे उनको हम बात कर रहे हैं उनको हम टीचर्स बनाएंगे उनका ट्रेनिंग प्रोग्राम होगा उसका करिकुलम आई कैन नॉट कोट यू द सेक्शन नंबर परहैप्स 3.7 या 4 है कुछ द करिकुलम विल बी डिजाइंड एंड डेवलप्ड बाय द एनसीईआरटी एंड दिस विल बी प्रोवाइडेड थ्रू ऑनलाइन ऑल द टीचर्स विल अंडरगो ट्रेनिंग विद द पर्पस इंटेंशन ऑब्जेक्टिव ऑफ कन्वर्टिंग दीज वर्कर्स इनटू पेडागॉग्स वी एक्सपेक्ट टू ट्रेन देम into understanding what is learning. How do children learn? Through what children learn? तो आप देखे होंगे आपने अगर नहीं ध्यान दिया है अभी सरकार ने काम शुरू कर दिया है देश भर में जितने तरह के खिलौने हैं गुजरात में एक चिल्ड्रंस यूनिवर्सिटी है वहां एक टॉय म्यूजियम बन रहा है अभी भारत सरकार ने पूरे देश में जितने तरह के खिलौने हैं उसको जमा करने का एक स्कीम बनाया था उस पर पूरे देश एक सप्ताह तक काम हुआ था तो ये जो आंगनवाड़ी से इसको ट्रांसफॉर्म किया जाएगा जो लोग 12वीं पास हैं उनको 6 महीने का ट्रेनिंग जो लोग 10वीं पास हैं उनको 1 साल का ट्रेनिंग करके उनको पेडागॉजी समझाया जाएगा लर्निंग समझाया जाएगा और न सिर्फ ये उनको बताया जाएगा कि बच्चों को कैसे क्या खेलने दिया जाए कैसे उनको खेल खेल में सिखाया जाए तो हम सारे आंगनवाड़ी को ट्रांसफॉर्म करेंगे जो फर्स्ट 5 ईयर्स है उसके बाद जब बच्चा आएगा तब वो सेकेंड लैंग्वेज सिखाया जाएगा प्लस 3 की जो बात है 5 जो है शुरू का 5 फाउंडेशन ईयर्स वो आंगनवाड़ी का हो गया और प्री स्कूल 2 साल का स्कूल में और उसके बाद 3 साल जो होगा उसको फर्स्ट लैंग्वेज या सेकेंड लैंग्वेज जो ऑफ द रीजन और वहां बच्चा फिर स्कूलिंग करेगा और आगे फिर जाएगा सेकेंडरी का जो बोर्ड था वो खत्म करने की बात है हम 4 साल का सेकेंडरी कर रहे हैं जो सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी का भेद था उसको खत्म किया जाएगा और एक ही बोर्ड होगा 12th में एक चीज और जल्दी मैं बता दूं गौरव कि हम लोग मल्टीपल एग्जिट की बात कर रहे हैं कि 10वीं के बाद सपोजिंग एक बच्चा एग्रीकल्चर पढ़ रहा है तो 10वीं के बाद वो कह सकता है कि हम 2 साल जाके अब खेती करेंगे या एक लड़की जो डांस पढ़ रही है वो कह सकती है कि अब हम जाते हैं 2 साल 3 साल प्रैक्टिस करेंगे और लौट के आकर के हम करेंगे अपना सेकेंडरी या 2 साल का अंतिम की पढ़ाई तो जो वाटर टाइट कंपार्टमेंट हम बना के रखे थे वो खत्म किया जाएगा बच्चा जा सकता है वापस आ सकता है पढ़ाई कर सकता है प्रैक्टिस में जा सकता है लौट के आ सकता है जी सर अगला क्वेश्चन मैं ले रहा हूं अभय कुंडा का क्वेश्चन है ओडिशा से दैट कैन एनईपी 2020 प्रोवाइड गुड सिचुएशन टू द स्टूडेंट्स टुवर्ड्स टीचिंग प्रोफेशन इन फ्यूचर ये पूछना चाह रहे हैं कि जो यस सर आई थिंक यू गॉट हिज क्वेश्चन या आई गॉट द क्वेश्चन अभय लुक This is what the whole intention of the policy is. At the moment, because pay structures were not good, the service conditions were not good, so teaching became the fourth choice. After 12th, the first choice is IITs. The second choice, those who could not go for honors, and those after honors would like to do IAS. But now what will happen? After class 12, some will select teaching profession. Now, again, what the Prime Minister said in February in his parliamentary, I think 6th August, that, see, at the moment what happens, those who teach at senior secondary level are paid more, and those who teach at the lower primary or primary classes are paid very little. No, the pay structure from preschool to 12th class will be the same. You will have to select whether you want to become a teacher of preschool, you want to become a teacher of middle stages, or you want to become a teacher of secondary classes and they will all be paid the same. So I think Kundu, you could be assured that all the teachers right from preschool to secondary will be paid the same, will have the same sort of training, the same extensive training of 4 years, and
they would be continuously growing in that area itself. अगर कोई प्राइमरी में टीचर सोच के बना है प्राइमरी का टीचर, तो वो उसी में प्रोफेशनल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स करता जाएगा, सीखता जाएगा और वो बढ़िया से बढ़िया टीचर बनता जाएगा हर साल। जी सर, अगला क्वेश्चन वर्षा का है जो बिहार से है, और वो ये जानना चाह रही हैं कि अगर जैसा कि ये पॉलिसी कहती है कि हम डिसिप्लिनरी बाउंड्रीज को ब्रेक कर देंगे और कोई भी स्टूडेंट्स केमिस्ट्री के साथ फैशन डिजाइनिंग पढ़ सकता है या फिजिक्स के साथ बेकरी पढ़ सकता है, लेकिन उनका सवाल ये है कि जो विलेज और जो डिस्टेंस एरियाज हैं जहां इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है, इन सब्जेक्ट्स के ट्रेन टीचर नहीं है, वहां ये फ्लेक्सिबिलिटी कैसे आ पाएगी, उनका ये सवाल। देखो मैं ये कहूंगा कि ये सारे प्रॉब्लम्स भी नहीं कहा जाए, इश्यूज हैं। एक समय था जब हम कहते थे कि साहब बिजली ही नहीं है तो कंप्यूटर कहां से चलेगा। हम बिजली के कमी को बहुत हद तक पूरा कर लिए हैं, सोलर बैटरीज लगे हैं और अब सिग्नल पूरे देश में आ रहा है। तो मेरा ये कहना होगा कि इश्यूज बोलो, इसको प्रॉब्लम्स मत बोलो, ये इश्यूज है। हम जैसे ही इश्यू आइडेंटिफाई करेंगे वैसे ही हम इसका समाधान भी निकालेंगे। जहां तक टीचर्स की कमी का सवाल है, वो तो है, बिल्कुल है, और ये पॉलिसी यही तो कह रही है कि हम नीड एनालिसिस करेंगे कि 4 साल बाद हमको कितने टीचर चाहिए और उतने टीचर्स को हम एडमिशन देंगे और उतनों को हम स्कॉलरशिप देके पढ़ाएंगे। तो मेरा ऐसा मानना होगा वर्षा कि आने वाले समय में जब सरकार, और आज की सरकार मैं मानता हूं कि इतना प्रोएक्टिव है, इतना बढ़िया डिसीजन ले रही है कि ये काम करेगी, कि ये नीट सर्वे करा करके और एडमिशन देंगी और प्रायोरिटी वर्षा लड़कियों को दी जाएगी, इसलिए लोकल टीचर्स होंगी और वो अच्छा पढ़ाएंगी। जी सर, अगला क्वेश्चन दिनेश कुमार का है, वो पूछ रहे हैं अकॉर्डिंग टू न्यू एजुकेशन पॉलिसी व्हाट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ पेरेंट्स दैट स्टूडेंट शुड गो टू द स्कूल रेगुलरली, बिकॉज यू नो दिस हैज बीन अ लॉन्ग डिबेट। एक्चुअली इन द डेवलप्ड कंट्रीज पेरेंट्स हैव बीन गिवन रिस्पॉन्सिबिलिटी और मेड लीगली लायबल। व्हेन द राइट टू एजुकेशन एक्ट वॉज बींग डिबेटेड, this was one of the clause of right to education, but it was opposed because a large number of people in this country are illiterate. aap unko jaise hi kahenge ki aapki responsibility hogi bachcha school pahunche aur nahi pahuncha to aap par karwai ho sakti hai, legal action ho sakta hai, to jo local police wala hai, thana hai, wo ja kar ke unse apna commissioner collect karna shuru kar dega ki aapka bachcha nahi gaya, aap to aapko jail leke jayenge। तो इस क्लॉज को हटाया गया था, इसी के को थोड़ा शरीक करने के लिए स्कूल मैनेजमेंट कमिटी बनी थी जिसमें कि लोकल पेरेंट्स, लोकल लोग सबको रखने की व्यवस्था थी। तो मेरा ऐसा मानना है कि एक बड़े तरीके से ये पॉलिसी ये कहती है स्कूल सोसाइटी इंटरेक्शन होगा। उसका एक तरीका जो बताया है कि हर स्कूल अपना एलुमनी एसोसिएशन बनाएगा, उनसे कनेक्शन बनाएगा, उनको कनेक्ट करेगा और उनको बारी बारी से बुलाएगा, उनसे पूछेगा, उनका उनसे काम करेगा। स्कूल एजुकेशन पे तो नहीं, हायर एजुकेशन का मैं एग्जांपल एक दूंगा गौरव, कि हम लोग बात कर रहे हैं कि हर एक यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर का सिलेक्शन जो सेंट्रलाइज अभी मिनिस्ट्रीज करती हैं वो नहीं हो करके उनके बोर्ड ऑफ गवर्नर्स करेंगे। देखो बोर्ड ऑफ गवर्नर को समझने की जरूरत है, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स कौन होंगे, तो जो पुराने स्टूडेंट है उनके रिप्रेजेंटेटिव भी बैठेंगे। तो ये लोग आके बताएंगे कि देखिए मेरे समय में स्कूल कॉलेज में ऐसा होता था, यूनिवर्सिटी में ऐसा होता था, ये बदलना चाहिए, और ऐसे व्यक्ति को वाइस चांसलर चुनेंगे जो उनको सेटिस्फाई कर सके। सिमिलर चीज स्कूल में होनी चाहिए, जिस गांव का स्कूल है उसके लोग। लेकिन अभी जो एक तरीका हो गया है, पॉलिटिकल मास्टर्स बैठ जाते हैं, मुखिया जी बैठ जाते हैं, इन सबको सोचना पड़ेगा। हमको लगता है कि केवल कहा यह गया है कि लोकल सोसाइटी या समाज के मदद से स्कूल चलेगा, लेकिन कैसे चलेगा इस पर हमको तुमको विचार करके अभी काम करना चाहिए और सलाह देना चाहिए। जी सर, अगला क्वेश्चन मैं ले रहा हूं उत्तर प्रदेश से संध्या त्रिपाठी का। उनका क्वेश्चन है कि विल द प्रपोजल टू टीच इन मदर टंग अप टू द 5th standard अफेक्ट द एग्जिस्टिंग इंग्लिश मीडियम स्कूल्स? नो, selection or the choice lies with the student. I have often been asked this question.
See, if you want your child to go to an English medium school, nobody will stop. But the issue is the child comes from a family which speaks Avdi or Maghi, and parents don't even speak standard Hindi, the prevalent language. You are from UP and I'm sure you will understand this. The child comes from a family where the language is not even Hindi. और हम ऐसा मान लेते हैं कि उत्तर प्रदेश बिहार का बच्चा है तो हिंदी स्पीकिंग है, लेकिन बच्चा तो अवधि का है, मघी का है, भोजपुरी का है, उसको हिंदी कैसे समझ में आएगी? या वो जब कंपीट करेगा हिंदी के बच्चों के साथ तो पिछड़ जाएगा। जो प्रयास है वो ये कि पांचवें क्लास में नहीं, जो फाउंडेशन के वर्ष है वो मदर टंग में होगा। यहां भी अगर कोई बच्चा के कहता है कि नहीं हम इंग्लिश मीडियम में रहेंगे या हिंदी मीडियम में रहेंगे या तमिल मीडियम में रहेंगे तो उसको यह मौका दिया जाएगा। ऑब्वियस एक प्रश्न होगा गौरव, जो कि मैं बिना पूछे आंसर करूं कि सपोजिंग लखनऊ में स्कूल्स हैं और किसी स्कूल में 10 बच्चे ऐसे आ गए जो कहते हैं हम तमिल मीडियम लेंगे। ऑब्वियसली बहुत ज्यादा तमिल स्पीकर नहीं होंगे, इसीलिए एक कॉन्सेप्ट लाया गया है क्लस्टरिंग ऑफ स्कूल्स का, कि ये चारों पांचों स्कूल मिल करके और कॉमन जो बच्चे होंगे जो कुछ तमिल में होंगे या तेलुगु में होंगे या से इंग्लिश में होंगे, उनको एक जगह जमा करके उनको पढ़ाने की बात करेगा। इसीलिए ये स्कूल्स, ये क्लस्टर, स्कूल क्लस्टर जो है वो शेयर करेगा रिसोर्सेज और रेस्पॉन्सिबिलिटी। तो बिल्कुल इस बात को दिमाग से निकाल दो कि इंग्लिश थोपा जाएगा या हिंदी थोपा जाएगा या लोकल लैंग्वेज थोपा जाएगा, किसी पर कुछ नहीं थोपा जाएगा। जो बच्चा, जो पेरेंट्स जो मांगेंगे उनको वही मिलेगा और उनको ये अधिकार होगा कि वो तय करें कि अपने बच्चे को किस भाषा में। फाउंडेशन स्टेज, जो क्लास थ्री का स्टेज है, क्लास 3, 4, 5, उसमें जो मेजर लैंग्वेज ऑफ द रीजियन होगा उसमें और जो भाषा तय करेंगे। से तमिलनाडु से एक स्कूल ने हमको फोन किया कि सर हम इंग्लिश मीडियम स्कूल हैं, हमारे सारे बच्चों ने इंग्लिश कहा है लेकिन तमिल तो तमिलनाडु की भाषा है, आप बिल्कुल इंग्लिश में पढ़ाते रहेंगे, लेकिन ये स्कूल जो है ये कोयम्बटूर में है और ये कर्नाटक के बॉर्डर पर है, यहाँ बहुत सारे बच्चे कन्नड़ स्पीकिंग है, अगर वो डिमांड करते हैं कि हमको कन्नड़ मीडियम में पढ़ाइए तब आपको इंतजाम करना पड़ेगा एक कन्नड़ मीडियम टीचर का। दूसरी चीज, तीसरी चीज, जब ये बच्चा जाता है छठी क्लास में और शिफ्ट करता है मेजर लैंग्वेज में, तो एक ऐसा टीचर स्कूल में होना होगा जो लोकल लैंग्वेज और टारगेट लैंग्वेज, अगर ये तमिलनाडु का स्कूल है तो तमिल और इंग्लिश जानने वाला, या और कर्नाटक के बॉर्डर पर है तो कन्नड़ और इंग्लिश जानने वाला होना चाहिए, जो इंग्लिश के लेसन को कन्नड़ में ट्रांसलेट करेगा, उनको ट्रांसक्राइब करेगा या उनको इंटरप्रेट करेगा। प्रयास पूरे पॉलिसी का एक है, भाषा के आधार पर कोई भी बच्चा डिस्क्रिमिनेट नहीं हो और पढ़ाई छोड़ के ना जाए, जो होता रहा है आज तक, यही प्रयास है और यही मर्म है इस पॉलिसी का। जी सर, एक दो सवाल और ले लेते हैं फिर उसके बाद देखते हैं। जी, एक क्वेश्चन है अर्चना राणा का, विल इट डील विद द इररेगुलरिटीज इन टीचर एजुकेशन दैट आर हैपनिंग इन इंडिया? Students, especially from North India, prefer to enroll themselves in the institution where teacher education institutions are offering regular course, but they are giving the degree or diploma without attending classes or completing the practical. So how this policy will deal with such irregularities? I think she is talking about the non-attending B.Ed and all other irregularities in teacher education. Archana, I have already mentioned, read section 15.2, it already mentions that there are colleges which are handing over certificate for money. If your policy has already accepted, और देखिए मैं आपको अर्चना एक बात बताऊंगा, ये दुनिया की अकेली पॉलिसी होगी जो इतनी बड़ी करप्शन को अपने पॉलिसी में एक्सेप्ट करती है। आप निश्चिंत रहिए, ये खत्म होगा। इसीलिए देर भी लग रहा है कि पूरे प्लानिंग के साथ हम आएंगे कि हम 4 साल का बीएड कैसे कराएं। तो अब ये भूल जाइए पहली बात कि कोई बिना अटेंड किए, जिसको कि हम लोग सब लोग कहते रहे, गौरव भी अभी बोले, नॉट नॉन अटेंडिंग बीएड, ये बंद होगा, ये नहीं होगा, पहली बात। दूसरी बात, जो करिकुलम बनेगा 4 साल का, जो ट्रांजैक्ट किया जाएगा, वो जैसा कि हमने समझाया, सब्जेक्ट एक्सपर्ट और पेडागॉजी एक्सपर्ट दोनों के
मिले जुले प्रयास से ट्रेन किया जाएगा। तो जो अब जो टीचर निकल के आएंगे वो सब्जेक्ट नॉलेज और पेडागोजी दोनों बराबर से जानेंगे, अच्छे से जानेंगे। आई कैन अर्चना अश्योर यू, आई एम वेरी वेरी कॉन्फिडेंट अबाउट इट, वंस दिस इज इम्प्लीमेंटेड यू विल हैव वेरी गुड क्वालिटी टीचर्स इन दिस कंट्री, राइट फ्रॉम प्री स्कूल अप टू सेकेंडरी लेवल। या सर, इन द कंटिन्यूएशन टू दैट, नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मनीषा मिश्रा। वो पूछ रही हैं सर, अभी जो शिक्षक हैं और फिर जो शिक्षक 4 साल की ट्रेनिंग के बाद आएंगे, उनमें समानता कैसे स्थापित की जाए? नहीं करने की जरूरत है, कोई समानता स्थापित करने की बात नहीं है। देखिए, हम लोग पूरे दुनिया में समय समय पर एक नई चीज लेके आते हैं, तो पुराने को हम डिस्कार्ड पूरा नहीं कर देते हैं, वो भी रहेंगे, वो अपना काम करते रहेंगे। देखिए, एक चीज होगा कि उनके लिए जब 4 साल का बीएड करके कोई आएगा और मान लीजिए 2 मिनट के लिए कि वो बहुत बढ़िया ट्रेनिंग हुई, तो जो पुराने टीचर्स हैं उनके लिए एक चैलेंज पैदा होगा ना। तो हम टीचर्स तो यही चैलेंज लेकर के पूरे जीवन पढ़ाते हैं। मैं गौरव से कोई 15 साल पहले प्रोफेशन में एंटर किया, गौरव आया और इतने अच्छे लेक्चर करने लगा तो मुझे भी चैलेंज हुआ, और हमारा प्रोफेशन ही यही है कि हम यंगर्स से चैलेंज लेकर के और सीखते हैं और फिर उससे कॉम्पीट करते हैं। इसीलिए गौरव जी का ACR हम नहीं लिखते हैं, हमारे यहाँ एकेडमिक रिकॉर्ड ऐसे नहीं लिखा जाता है। तो जो आप असमानता की बात कर रही हैं, जो नया क्रॉप आएगा, जो नए तरह से ट्रेनिंग लेके आएगा, वो नया चैलेंज प्लेस करेगा ओल्ड जनरेशन के लिए, और वो भी इंप्रूव करेगा, और दोनों अच्छा पढ़ाएंगे हम ऐसा मानते हैं। क्योंकि जो पुराना है उसको एक्सपीरियंस है, मे बी कैच विद द डिसिप्लिन खत्म हो गया है, तो जो नया जनरेशन आएगा वो डिसिप्लिनरी नॉलेज लेके आएगा लेकिन एक्सपीरियंस कम होगा। तो दोनों मिलकर के एक अच्छा काम करेंगे। हम ऐसा नहीं माने कि जो पुराने हैं उनको कोई चैलेंज होगा, जो नया आएगा वो एक नया नई रोशनी लेके आएगा, नया जोश लेके आएगा, दोनों के मिले जुले प्रभाव से अच्छे स्कूल बनेंगे। जी सर, एक लास्ट क्वेश्चन जितेंद्र नायक का है, मैं लेता हूँ। जी, उनका सवाल बेसिकली पेडागोजी को लेकर के है कि जैसे जब NCF आया तो सडनली देश में हम लोग बिहेवियरिज्म से कंस्ट्रक्टिविज्म की तरफ दौड़ लगाने लगे और बाकी सारी पेडागोजीज को हमने पीछे छोड़ दिया। तो बोल रहे हैं कि क्या ये जब पॉलिसी आएगी और ये जब पॉलिसी इंप्लीमेंट होगी, जैसे NCF बनेगा और बाकी नई टेक्स्ट बुक्स बनेंगी, तो क्या ये पेडागोजी में भी कोई चेंज लेकर आएगी? ये इंतजार करना पड़ेगा, हम इस पर प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एक बात तय है कि एक नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क आएगा ही आएगा, आना ही चाहिए। क्योंकि पॉलिसी क्यों आती है? पॉलिसी इसलिए आती है कि देश और देश का सोच बदला है, तो उस सोच को इंप्लीमेंट करने के लिए एक फ्रेमवर्क बनना होता है। देखो, एक चीज तो हम बिल्कुल देख सकते हैं, जो बारी बारी से पॉलिसी भी कह रही है और हमारे राजनेता भी कहे हैं, प्रधानमंत्री कहे हैं कि इंडिया सेंट्रिक नहीं, भारत केंद्रित शिक्षा होगी। जी, 2005 के नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क का जो मतलब मूल था वो ये कि हम बिहेवियरिज्म से कंस्ट्रक्टिविज्म की तरफ गए थे। ये बिहेवियरिस्ट अप्रोच लेगा, कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच लेगा, लेकिन ये निश्चित तौर पर इंडिया सेंट्रिक, भारत केंद्रित अप्रोच लेगा, भारत का जो इंफॉर्मेशन था जो कि आज नहीं है बच्चों को, वो जरूर हो। कैसे ट्रांजैक्ट होगा वो हमको इंतजार करना पड़ेगा कि करिकुलम फ्रेमवर्क बोलेगा वो। जी सर, वैसे तो प्रश्न बहुत है लेकिन चूंकि आपने बहुत विस्तार से इसके बारे में बात की तो बहुत सारे प्रश्नों का उत्तर वहां मिल गया, और विद्यार्थियों ने यहाँ बहुत सारे प्रश्न पूछे, और लगभग मैं देख रहा हूँ कि 1000 से ऊपर विद्यार्थी हमारे साथ लगातार जुड़े रहे, सो इट इज अ गुड नंबर। और प्रोफेसर CV शर्मा जी का मैं धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने अपने व्यस्ततम समय में से विद्यार्थियों के लिए 1 घंटे का समय निकाला, क्योंकि सर का जो अनुभव है पॉलिसी प्लानिंग में, मेकिंग में हाईएस्ट लेवल पर, वो तो सर से बेहतर इस सब विषय पर कोई और बात करने के लिए मैं समझता नहीं हूँ कि आप लोगों के सामने हो सकता था। तो मैंने ये प्रयास किया कि हर वीक तो हम लोग सिंगुलर पावर पॉइंट बेस्ड लेक्चर लेते ही हैं, लेकिन इस मोड को थोड़ा चेंज किया जाए, थोड़ा स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस को डील किया जाए, थोड़े कंटेम्प्रेरी इश्यूज को डील किया जाए, ताकि जब तक ये पैंडेमिक है तब तक हम विद्यार्थियों से लगातार संपर्क बनाए रहें, संबंध बनाए रहें, और उनके मन में जो प्रश्न उठ रहे हैं उनको हम दूर करते रहें। ये हम लगातार जारी रखेंगे, और अगले सत्र में हम किसके साथ मिलेंगे, किस विषय पर मिलेंगे, इसकी जानकारी आप लोगों को अपने ग्रुप और अपने PICs के माध्यम से मिल जाएगी।
मैं सभी सर का धन्यवाद तो क्या ही दूं, सर तो मेरे साथी हैं, सर कुछ और कहना चाहते हैं? हाँ, केवल हम एक बात कहना चाह रहे हैं कि सारे PICs और जितने भी स्टूडेंट्स हैं, हम दोनों मिलकर के बीएड प्रोग्राम कोऑर्डिनेट करते हैं, गौरव जी लीड करते हैं, आप निश्चित संपर्क में रहें, आपके जो भी प्रश्न हैं, आपका जो भी परेशानी है, कहीं भी हो रही है, गौरव जी से शेयर करिए, गौरव जी बहुत एक्टिव रहते हैं और आपके शंकाओं का, आपके परेशानियों का समाधान करेंगे। तो पहली जो आवश्यकता है कि आप संपर्क में रहिए, और दूरस्थ शिक्षा का ये मतलब नहीं है कि हम और आप कटे हुए हैं, अगर आप फेस टू फेस में रोज मिलते हैं तो यहाँ आप दिन में 3 बार मिल सकते हैं, यही खूबी है, यही स्ट्रेंथ है डिस्टेंस एजुकेशन का। तो मेरा ये कहना होगा केवल कि आप ऐसा मान के चलिए कि आप दूरस्थ शिक्षा में नजदीक के विद्यार्थी हैं और रोज बात कर सकते हैं, गौरव जी आपके साथ पूरे समय हैं और आप मतलब इनको कभी भी परेशान या इनको संपर्क कर सकते हैं, मैं केवल यही कहूंगा। बहुत बहुत आभार, बहुत धन्यवाद। सो थैंक यू वेरी मच सर, आई थैंक टू ऑल द PICs एंड ऑल द स्टूडेंट्स, बीएड स्टूडेंट्स एंड ऑल द टीचर्स हु ज्वाइंड दिस सेशन।